अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हो कार ऑटोज़। ये आज 70 बाइक आया है। तो ये बाइक कहते हैं यार इसका प्लग बीच में टूट गया है। ये प्लग देखें, ये बीच में टूटा हुआ है। तो प्लग बीच में टूटा हुआ है तो कहते हैं यार पीछे मैकेनिक के पास लेके गया हूँ। वो कहता है हेड खोलना पड़ेगा, खोल के खराद वाले के पास लेके जाना पड़ेगा, वो निकाल के देगा। तो हमने कहा कि यार ये कोई मसला नहीं है, वो हमारे पास लेके आए हैं। कहते हैं यार ये खोल के दो हमें। तो ये भी भाई को खोल के देते हैं, कोई खराद वाले के पास लेके जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, हम खुद खोल लेंगे इसको। ये अक्सर प्लग टूट जाता है, ज़्यादा देर हो जाए, साफ़ ना करवाया हो तो उसकी वजह से प्लग जाम हो जाता है, तो अक्सर टूट जाता है। ये भी हम खोल के दिखाते हैं आपको। ये 15 पेचकस लेना है, इसके साथ इसको सट लगानी है। 2 से 4 सट्टे लगाओगे ये घूम जाएगा। मैकेनिक लूटते हैं आवाम को, जो आसानी से काम खुद कर सकते हैं कहते हैं जी नहीं, ज़्यादा पैसों के लिए। ये देखें, ये घूम गया, आराम से खुल रहा है। ये देखें खुल गया प्लग। ये देखें, कोई खराद वाले के पास जाने की ज़रूरत नहीं पड़ी, आराम से खुल गया। इसको हल्का सा 15 पेचकस से किनारी पे सट लगाओ, खोलने वाली साइड पे घूम जाता है प्लग, आराम से खुल जाता है। ओके हो गया, खुदा हाफिज़।